द विसेज ऑफ ए ट्री यानी कि पेड़ की इच्छा। वंस अपॉन ए टाइम ए लिटिल ट्री स्टूड इन द मिड्स ऑफ ए फॉरेस्ट, यानी कि यहाँ पर कहा गया है एक समय की बात है, एक छोटा सा पेड़ जंगल के बीचों बीच खड़ा था। इंस्टेड ऑफ प्लेन लीव्स इट्स कवर्ड विथ फाइन शार्प नीडल लाइक लीफ, यानी कि यहाँ पर कहा गया है कि जंगल में और भी सारे पेड़ थे जिनके पास प्लेन लीव्स थे, लेकिन इस नन्हे से पेड़ फाइन यानी कि बहुत ही पतला नुकीलीदार पत्तियां थी इसके पास। दे प्रिक्ड द फिंगर इफ़ एनीवन कम टू प्लग देम, यानी कि यहाँ पर कहा गया है कि कोई भी आदमी अगर इसके पत्तों को तोड़ने के लिए आता था तो ये उनके हाथों में चुभ जाती थी। वन डे द लिटिल ट्री सेड टू हिमसेल्फ इन ए कंप्लेनिंग मैनर, यानी कि एक दिन वो छोटा सा पेड़ अपने आप से कंप्लेन करता है। ऑल ऑफ माई फ्रेंड हैव सच ब्यूटीफुल लिप्स, यानी कि यहाँ पर जितने भी मेरे दोस्त हैं सबके पास सुंदर पत्तियाँ हैं, बट आई हैव ओनली प्रिकिंग लिप्स, लेकिन मेरे पास केवल चुभने वाली ही पत्तियाँ हैं। नो वन कम नियर मी, जिस कारण से कोई भी मेरे पास नहीं आता है। ऑल द पीपुल इग्नोर मी एंड पास बाई, जिस कारण सभी लोग मुझे इग्नोर यानी नज़रअंदाज करते हैं और मेरे पास से नज़रअंदाज करते हुए गुजर जाते हैं। इफ़ आई कुड हैव माई विशेज फुलफिल्ड आई वुड हैव टू लिव ए प्योर गोल्ड, अगर मेरी इच्छा अगर पूरी हो जाती तो मैं यह इच्छा करता कि मेरे जितने भी पत्तियां हैं सभी का सभी सोने की बन जाए। When the night come the little tree fell asleep, यानी कि रात आती है और छोटा पेड़ सो जाता है। On awaking early in the morning, जब वो सुबह पहर सोकर उठता है, it was surprised to see itself clad in leaves of shining gold, यानी कि जब वो सुबह उठकर देखता है, क्लाड यानी लद जाता है, यानी कि जब वो सुबह उठकर देखता है तो उसके सारे पत्तियाँ सोने से भर चुकी है, लद गई है और वह बहुत ही चमक रही है। What a splendid appearance, यानी कि यह कितना शानदार अपीयरेंस, यानी कि यह कितना शानदार दिख रहा है। उसके बाद इट मेड हाउ इट शोन इन द सन, यानी कि अब वो छोटा सा पेड़ कह रहा है कि देखो धूप में यह कितना चमक रहा है। द लिटिल ट्री सेड हैप्पीली, यानी कि ये बात वो छोटा सा पेड़ काफ़ी खुशीपूर्वक कह रहा है। नाउ आई एम प्राउड ऑफ माई सेल्फ, इसके बाद कहा है मैं अब अपने आप पर घमंड कर सकता हूँ। नो अदर ट्री इन द वुड हैज़ गोल्डन लीफ, यानी कि अब जंगल में कोई सा भी पेड़ के पास मेरे जैसे सुनहरी पत्तियां नहीं है। आई एम द रिचेस्ट ट्री, अब मैं पूरा धनवान पेड़ बन चुका हूँ। एज द इवनिंग ड्रू नियर, यानी कि अब शाम होने को आती है। ए मैन केम वॉकिंग थ्रू द वुड्स, यानी कि जंगल से एक आदमी टहलते हुए आ रहा है। ही वॉज कैरिंग एन एम्प्टी सैक ऑन हिज शोल्डर, और उस आदमी के पास एक खाली सा थैला उसके शोल्डर यानी कंधे पर है। ही सो द ट्री विथ इट्स ब्रिलियंट ग्लिटरिंग लीव्स, यानी कि वह आदमी उस चमकदार पेड़ को देख रहा है जिसकी पत्तियां काफ़ी ज़्यादा चमक रही है। ही स्टार्टेड प्लकिंग देम वन बाय वन, इसके बाद वह आदमी उस छोटे पेड़ की पत्तियों को एक एक कर तोड़ना चालू कर देता है। एंड पुट इनटू सैक, और एक एक तोड़कर वह उस अपने थैले में रख लेता है। ही लेफ्ट द ट्री लीफलेस एंड क्विकली मूव्ड अवे, इसके बाद वह आदमी उस छोटे पेड़ को बिना पत्ती का छोड़कर वहाँ से तेज़ी से चला जाता है। द पुअर लिटिल ट्री फेल्ट ग्रीफ एंड डिजेक्शन, इसके बाद वह छोटा सा पेड़ यानी कि वह दुख में चला जाता है और अपने आप को काफ़ी उदास महसूस करता है। डिजेक्शन मतलब उदास। द गोल्डन लिप्स हैव ओनली बीन ए ट्रबल टू मी, इसके बाद कहता है मेरी सुनहरी पत्तियां ही मेरे दुख का कारण है, यानी ट्रबल यानी परेशानी का कारण है। हाउ आस्ड आई शैल फील बिफोर द अदर ट्री, यानी कि यह कितनी शर्मिंदगी की बात है जो मैं दूसरे पेड़ों के समक्ष उठा रहा हूँ।
इफ़ आई कुड ओनली हैव अनदर विश, यानी कि अगर मेरी कोई अगली इच्छा अगर पूरी होती तो मैं यह चाहता, आई वुड हैव लिव ऑफ प्योर गोल्ड, यानी कि मेरी अगर इच्छा पूरी होती तो मैं चाहता कि मेरी पत्तियाँ प्योर ग्लास की हो जाए। द लिटिल ट्री स्लेप्ट अगेन, उसके बाद ऐसा कहकर वो पेड़ दोबारा सो जाता है। एंड अगेन इट वोक अप टू अनदर सरप्राइज, इसके बाद जब वो दोबारा सोकर उठता है तो उसे एक और सरप्राइज मिलता है। ऑल इट्स ब्रांचेज वेयर कवर्ड विथ लवली ग्लास लिप्स, यानी कि जब वो सोकर उठता है तो वह देखता है कि उसकी सारी पत्तियाँ और ब्रांचेज ग्लास का हो गया है। हाउ दे डांस्ड द सनबीम, डांस्ड इन द सनबीम, और उसके बाद कहता है सूरज के प्रकाश में ये कैसी मेरी पत्तियाँ डांस यानी चमक रही है, नाच रही है। आह सेड द लिटिल ट्री, उसके बाद वो जो लिटिल पेड़ है वो जो छोटा पेड़ है वो आनंद में हो जाता है। और इसके बाद बट सून देयर कम ए ग्रेट स्टॉर्म विथ ए माइटी विंड, इसके बाद एक बहुत बड़ा तूफान आता है और माइटी विंड यानी कि बहुत ही शक्तिशाली आंधी और तूफान आता है। इट कम रशिंग थ्रू द फॉरेस्ट, और वह तूफान सारे पेड़ को रश कर देता है यानी कि उठा पटक इधर उधर कर देता है। एंड व्हेन इट हैड पास्ड अवे, जब यह तूफान वहाँ से गुजर जाता है, दे ले द ग्रास लीफ सेटर्ड एंड ब्रोकन अपॉन द ग्रास, यानी कि इसके बाद वह जो ग्रास है वो जो ग्लास है वो टूट कर पूरा बिखर जाता है। सेटर्ड यानी बिखर जाता है और वह पूरा धूल बन जाता है। द अदर ट्री विथ देयर ग्रीन लिप्स स्टैंड अनहार्म्ड, और इसके बाद वो कहता है कि जितने जे हरी पत्ती वाले पेड़ है वो काफ़ी उसको कुछ भी हानि नहीं हुआ और वो शान से अभी भी खड़े हैं। आई कुड स्टिल विश आई वुड हैव ओनली ग्रीन लीफ, अगर मेरी इच्छा अगर पूरी होती तो मैं यह चाहता कि मेरी पत्तियाँ हरी भरी हो जाए। अगेन द ट्री स्लेप्ट, यानी कि ऐसा कहकर दोबारा वह छोटा सा पेड़ सो जाता है। एंड इन द मॉर्निंग इट वॉज क्लॉटेड इन ग्रीन, क्लॉटेड यानी ढका हुआ, जब वो दोबारा सोकर उठता है तो वो हरे रंग से पूरा सा ढका जाता है यानी कि हरे रंग की पत्तियाँ से वो ढक जाता है। द लिटिल ट्री लाफ्ड अलाउड एंड सेड, इसके बाद वो छोटा सा पेड़ हंसता है और अपने आप से कहता है नाउ आई हैव लिव्स लाइक अदर, यानी कि अब मेरी पत्तियाँ दूसरे पेड़ों की तरह हो गई है। एंड हैव नो कॉज फॉर शेम, अब दुख का कोई कारण नहीं है। बिफोर इट कम्प्लीटेड इट्स वर्ड, यानी कि वो अपने वर्ड को पूरा करता है इससे पहले ही। देयर कम द ओल्ड गॉड, यानी कि वहाँ पर एक बूढ़ी बकरी आ जाती है। लुकिंग फॉर फूड फॉर हर यंग वन, यानी कि वो अपने बच्चे के लिए भोजन की तलाश में उस पेड़ के पास आती है। सी सॉ द लिटिल ट्री विथ सॉफ्ट ग्रीन लिप्स एंड विथ इन ए मिनट स्ट्रिप्ड इट आउट ऑल लिप्स, यानी कि वह उसके पास आकर देखती है कि वह छोटा सा पेड़ हरी पत्तियों से पूरा ढका हुआ है और कुछ ही मिनट के अंदर स्ट्रिप्ड यानी वह पूरा सा सड़क लेती है, नोच लेती है उस पेड़ के पत्तों को। वंस मोर द पुअर लिटिल ट्री स्टूड, इसके बाद एक बार फिर वह गरीब पेड़ वहाँ पर खड़ा था। सैड एंड अनहैप्पी, यानी उदास और काफ़ी दुखी वहाँ पर खड़ा था। विथ इट्स नेक ब्रांचेज, यानी कि अब उसके जितने भी शाखाएँ हैं वो नेक पे हो चुकी थी। इसके बाद वह छोटा पेड़ कहता है आई विश फॉर नो मोर लिव्स, अब मुझे पत्तियों की कोई भी चाहत नहीं है। नाइदर ग्रीन नॉर येलो और रेड, यानी कि वो कहता है ना ही मुझे हरी पत्तियाँ चाहिए, ना ही पीली पत्तियाँ चाहिए और ना ही लाल पत्तियाँ। इफ़ आई कुड हैव माई नीडल लाइक लिप्स बैक, और उसके बाद कहता है कि अगर मेरी नुकीली पत्तियाँ अगर वापस आ जाती है आई वुड नेवर कंप्लेन, तो मैं अब दोबारा कोई भी शिकायत नहीं कहूँगा। सोरोफुली द लिटिल ट्री वेंट टू स्लीप एंड सोरोफुली इट वोक अप, यानी कि सोरोफुली यानी कि वो काफ़ी निराशापूर्वक दुख के साथ वह छोटा पेड़ सोने के लिए जाता है और वह दुख के साथ ही वापस उठता है। इट वोक अप
देन इट सो इटसेल्फ, यानी कि जब वो दोबारा उठता है तो वो अपने आप को देखता है। क्या देखता है? ब्राइट सनशाइन इट लाफ्ट एंड लाफ्ट, यानी कि सूरज की चमकदार रोशनी में वो अपने आप को देखता है, हंसता और हंसता ही जाता है। एंड ऑल द ट्री लाफ्ट विथ इट, यानी इसके साथ ही जितने भी आसपास के पेड़ हैं वो सभी हंसते हैं। फॉर इन वन नाइट इट हैज़ गो बैक ऑल इट्स नीडल लाइक लिप्स, यानी कि हंसने का कारण है कि एक ही रात में उसकी जितनी जो नुकीली पत्तियां हैं सभी वापस आ जाती है। नाउ एट लास्ट, यानी कि अंत में इट वॉज हैप्पी एंड कंटेंटेड, यानी कि लास्ट में वो हैप्पी यानी खुश और कंटेंटेड यानी संतुष्ट तृप्त हो गया वो छोटा पेड़। इट नो लॉन्गर विश्ड फुली, और इसके बाद वो छोटा सा पेड़ कभी भी अपनी कोई भी मूर्खतापूर्वक इच्छा नहीं करता है। तो ये रहा आज का वीडियो। आशा करता हूँ आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।